आज मैं आपको समर का एक स्पेशल ड्रिंक जिंजर एल जो मिंट लीव्स, लेमन और जिंजर से मिलकर बना है वो सिखाऊंगी, जो बहुत ही इजी है बनाना। तो शुरू करते हैं रेसिपी। सबसे पहले 2 कप चीनी लेंगे, दो कप चीनी और 1.5 कप पानी। इसकी हम चाशनी बनाएंगे। इसमें हम जिंजर जूस, दो टीस्पून जिंजर जूस, थोड़े से मिंट लीव्स, इससे 5-10 मिनट लगेंगे। तब तक हम 3-4 नींबू का रस निकाल के रख लेते हैं। ये नींबू मैंने काट लिए हैं, इसका जूस निकाल लिया है। अब चाशनी तैयार हो गई है, इतना ही गाढ़ा रखना है इसको। दो मिनट और पका लेते हैं। अब गैस को बंद कर देते हैं, इसको ठंडा होने रख देते हैं। ठंडी हो गई है। अब इसमें हम 3-4 नींबू का रस, चाहे तो 5 नींबू का भी रस डाल सकते हैं। 2 चम्मच काला नमक, ½ टीस्पून सादा नमक, ½ टीस्पून काली मिर्च पाउडर मिलाकर अच्छे से हिला देंगे। अब हमारा जिंजर एल तैयार है। अब हम इसको छान लेंगे। छानकर अब हम इसको साफ और सूखी बोतल में भर देंगे, फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। हम इसको सर्व करना बताते हैं। 2-3 चम्मच जिंजर एल डाल दिया, थोड़े से मिंट लीव्स, क्रश्ड आइस क्यूब्स, थोड़ा सा लेमन काट के, चाहे तो पानी भी डाल सकते हैं। ये जिंजर एल तैयार है।